परख से परे है शख्सियत तुम्हारी, परख से परे है शख्सियत तुम्हारी, तुम उन्हीं के लिए हो जो करे कदर तुम्हारी। एमोर प्रॉपरी। दोस्तों, ये एक ब्यूटीफुल वर्ड है जिसका मीनिंग है सेल्फ रिस्पेक्ट, सेल्फ कॉन्फिडेंस, सेल्फ एस्टीम। और हमारे अंग का एक ही अवयव है जो इसको दर्शाता है, वो है नोज, नाक। ऐसे जो पेशेंट जो बार बार सर्दी से परेशान रहते हैं, या तो जिनको साइनसाइटिस की परेशानी होती है, कभी राइट साइड साइनस की प्रॉब्लम होती है, कभी लेफ्ट साइड साइनस की प्रॉब्लम। दोस्तों, ऐसा एक व्यक्ति जो बहुत ज़्यादा इरिटेबल है, बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ापन है, लेकिन फिर भी वो किसी को दर्शाता नहीं है, और ऐसे ही करके सप्रेस फीलिंग्स हो जाती है, और वो साइनसाइटिस की प्रॉब्लम से ग्रसित हो जाता है। दोस्तों, ये सोचा जाता है कि छोटे बच्चों में कहाँ सेल्फ रिस्पेक्ट, कहाँ सेल्फ एस्टीम होता है ना, वो तो छोटे